बतख, बतख। ये है मुर्गी, बच्चों ये है मुर्गी। मोर, ये है मोर, रंग बेरंगी हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर। ये है कबूतर, कबूतर। और ये है कौवा, काला रंग का कौवा। ये है उल्लू, उल्लू। ये है सारस पक्षी, सारस। ओ ये कौन सा पक्षी है? ये है गीत, बच्चों ये है गीत। और ये आ गया रंग बिरंगी तोता, तोता। थैंक यू बच्चों, सब्सक्राइब जरूर करना। बाय बाय।